पीएम मोदी की यह तस्वीर सोशल मीडिया पर खूब वायरल हो रही है। लेकिन क्या आपको पता है कि ये तस्वीर कहाँ की है? चलिए हम आपको बताते हैं। दरअसल ये तस्वीर उत्तर प्रदेश की राजधानी लखनऊ की है। लखनऊ के वृंदावन इलाके में डिफेंस एक्सपो का आयोजन किया गया है। इस एक्सपो के लिए 135 देशों के रक्षा मंत्री और सेना प्रमुखों को बुलाया गया। डिफेंस एक्सपो का उद्घाटन प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने किया। यहाँ पर पीएम मोदी ने मॉडर्न हथियारों का जायजा लिया। पीएम मोदी ने यहाँ हथियारों को देखा और वर्चुअल शूटिंग रेंज में निशाना भी लगाया। एक्सपो में मौजूद एक्सपर्ट ने पीएम मोदी को हथियारों के बारे में जानकारी दी। फिर वहां पर पीएम ने वर्चुअल शूटिंग रेंज में गोलियां भी चलाईं। दरअसल वर्चुअल शूटिंग रेंज विज्ञान की वो करामात है जहां आप बिना गोलियां बर्बाद किए निशाना लगा सकते हैं और अपनी क्षमता भी जांच सकते हैं। सैनिकों के लिए ये ट्रेनिंग बेहद जरूरी है। वर्चुअल शूटिंग रेंज में निशानेबाज या सैनिक बिना युद्ध में गए युद्ध जैसी स्थिति को महसूस कर सकते हैं और अपने युद्ध कौशल का आकलन कर सकते हैं। लखनऊ के वृंदावन योजना इलाके में करीब 200 एकड़ से अधिक क्षेत्रफल में इस डिफेंस एक्सपो का आयोजन किया जा रहा है। इस एक्सपो के लिए 135 देशों के रक्षा मंत्री और सेना प्रमुखों को आमंत्रित किया गया है। डिफेंस एक्सपो में हिस्सा लेने के लिए करीब 1000 एग्जीबिटर्स ने रजिस्ट्रेशन कराया है।